हाँ तो भक्तों, बीमारी का जड़ खांसी और लड़ाई का जड़ हंसी। अगर लड़ाई करना हो तो बेतुका आप हंसना प्रारंभ कर दें, और यदि खांसी आपकी हो गई है तो समझिए कोई न कोई बीमारी आपके साथ आने वाला है या है शरीर में। उससे बचने का एक आयुर्वेदिक दवा मैं बतलाने जा रहा हूँ, बहुत कारगर है, आप करके देखिए। बाजार में पांसारी के दुकान से आपको लेना है पीपर। पीपर ले करके उस पीपर को आप पाउडर बना दें, सिलबट्टा में कूट के, मिक्सी में पीस के, जिस माध्यम से हो उसको पाउडर बनाइए और डब्बी में रख दीजिए। और डब्बा में रखने के बाद 2 से 4 बूंद मधु हाथ में ले लें, और वह जो पाउडर अब बनाए हैं पीपर का, एक चुटकी उस पर डाल दें और उसको खा करके सेवन करें। सेवन करने के बाद 20 मिनट तक कोशिश कीजिए कि आप पानी वगैरह कुछ नहीं पीजिए। आप देखिए कि भक्तों, मात्र 3 दिन की दवा में आपकी खांसी कहाँ चली जाएगी, खोजने से नहीं मिलेगा। पुरानी से पुरानी जड़ी हुई खांसी हो, जकड़ल हुआ खांसी हो, कफ नहीं निकलता हो, च्यवनप्राश अच्छी कंपनी का। अभी तो बहुत से कंपनी आ रहे हैं, लेकिन जो अच्छी कंपनी आपको समझ में आवे। मैं किसी कंपनी का प्रचारक नहीं हूँ, इसलिए किसी पर कंपनी का नाम नहीं ले रहा हूँ। च्यवनप्राश ले लें, और 1 चम्मच च्यवनप्राश में 1 चुटकी के लगभग उसमें सीतोपलादी चूर्ण डाल दें, और दोनों को मिला करके रात में खा के सो जाएं। सुबह में, दोपहर में, भोजन के बाद एक बार खा लें। कैसा हूँ, खांसी क्यों नहीं हो, वो आपका ठीक हो जाएगा। तो भक्तों, आज इसी माध्यम से आप लोगों के बीच में मैं बतलाते हुए उपाय ही उपाय कार्यक्रम से आप लोगों के बीच से मैं विराम की अनुमति लेते हुए विराम करने जा रहा हूँ। आज मानसिक, शारीरिक, हर एक तरफ से आज मैं बहुत थका हुआ महसूस कर रहा हूँ। आप लोग सुखी रहें, आनंदित रहें। धान की लावा की तरह आपका विकास हो, और दुर्भा घास की तरह आपकी वृद्धि हो। जय जय श्री सीताराम। जय जय श्री सीताराम।